हेलो एंड वेलकम बैक टू कार डिलाइट। तो दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे अबाउट न्यू सियाज फेसलिफ्ट 2018 के कंप्लीट डिटेल्स के बारे में, यानी इंटीरियर एक्सटीरियर लुक्स, चेंजेस, न्यू फीचर्स, प्राइस एंड अदर मोस्ट इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन मैं आपको प्रोवाइड करूंगा इस वीडियो में। सब्सक्राइब कीजिए टीम कार डिलाइट चैनल को एंड ये बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि लेटेस्ट कार रिव्यूज एंड कंपैरिजंस आप सबसे पहले देख सके। साथ में इस वीडियो को लाइक करना ना भूले। ऑल्सो हमारे फेसबुक पेज को लाइक करें, साथ में इंस्टाग्राम पे फॉलो करें एंड फेसबुक का ग्रुप ज्वाइन करना ना भूले। तो चलिए शुरू करते हैं। सो फर्स्टली बात करते हैं एक्सटीरियर्स के बारे में। अर्लियर सियाज में हमें फ्रंट में मिलती थी 4 स्लैट क्रोम ग्रिल, जिसको कि अब रिप्लेस करके हमें मिलेगी स्लीक ग्रिल विद क्रोम सराउंडिंग्स। ऑल्सो फ्रंट बम्पर जो है वो भी कम्प्लीटली चेंज कर दिया गया है। जो फॉग लैंप है उसकी हाउसिंग में हमें मिलते हैं क्रोम एसेंट जो कि सी शेप में दिए गए हैं एंड वो भी काफ़ी अट्रैक्टिव लुक दे रहे हैं। अगर हम बात करें हेडलैम्प यूनिट की तो वहाँ पे अब हमें बिल्कुल ही न्यू स्मोक्ड हेडलैम्प मिलते हैं जो कि प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स है। साथ में अंदर हमें इंटीग्रेटेड मिलती हैं एलईडी डे टाइम रनिंग लाइट्स। अगर मूव करा जाए साइड प्रोफाइल की तरफ तो यहाँ पे ज़्यादा चेंजेस देखने को नहीं मिलते। सिर्फ यहाँ पे आपको मिलता है जो वो है 16 इंचेस के बिल्कुल ही न्यू मल्टी स्पोक डुअल टोन अलॉय व्हील जो कि काफ़ी स्टनिंग लुक दे रहे हैं। अगर बात करें हम रियर लुक की तो रियर लुक आपको कुछ ऐसी मिल जाएगी। यहाँ पे जो टेल लाइट्स है उसको रिप्लेस करके दी गई है अब एलईडी पैटर्न टेल लाइट्स। साथ में जो रिफ्लेक्टर्स की हाउसिंग है वो भी चेंज कर दी गई है एंड वहाँ पे भी आपको क्रोम सराउंडिंग्स मिलते हैं जो कि काफ़ी बेहतरीन लुक दे रहे हैं। तो ये तो बात थी एक्सटीरियर्स की एंड अब बात करते हैं गाड़ी के इंटीरियर्स की। सो सियाज फेसलिफ्ट में भी हमें सेम ब्लैक एंड बेज डुअल टोन इंटीरियर्स मिलते हैं वुडन इंसर्ट्स एंड सिल्वर एसेंट्स के साथ, प्लस लेदर अपॉल्स्ट्री भी दी जाएगी। सो यहाँ पे जो इंटीरियर लुक्स में जो चेंज करा गया है वो काफ़ी माइनर सा है। तो यहाँ पे जो वुडन इंसर्ट्स हमें मिलते थे अर्लियर काफ़ी डार्क कलर के मिलते थे एंड अब आप जैसे नोटिस कर सकते हैं यहाँ पे काफ़ी लाइट वुडन इंसर्ट्स दिए गए हैं जो कि मच मोर प्रीमियम एंड अप मार्केट लुक दे रहे हैं देन प्रीवियस मॉडल। तो दोस्तों ये तो थी इंटीरियर एंड एक्सटीरियर चेंजेस की बात। अब आप पूछेंगे कि क्या क्या नए फीचर्स सियाज फेसलिफ्ट में एक्सपेक्टेड है कि ऐड करे जा रहे हैं। सो यहाँ पे आपको मिल जाएगा क्रूज कंट्रोल, वन टच इलेक्ट्रिक सनरूफ, ऑल न्यू स्मोक प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स विद एलईडी डे टाइम रनिंग लाइट्स, 6 एयरबैग्स, ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स, ऑटोमेटिक रेन सेंसिंग वाइपर्स एंड बिल्कुल ही न्यू डिज़ाइन का आपको इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल जाएगा बिग स्पीडोमीटर एंड टेकोमीटर के साथ में बहुत ही बढ़िया यहाँ पे आपको एल्यूमिनेशन भी मिलेगी। प्लस जो यहाँ पे एमआईडी स्क्रीन होगी वो होगी टीएफटी मल्टी इन्फॉर्मेशन डिस्प्ले वाली स्क्रीन, जैसे कि बेलिनो के जेटा एंड अल्फा मॉडल में आपको मिल जाती है, जो कि बहुत ही बढ़िया गाड़ी के बारे में इंफॉर्मेशन शो करती है। तो वैसी कुछ आपको स्क्रीन यहाँ पे मिल जाएगी। सो ये सारे मच रिक्वायर्ड फीचर अब ऐड कर दिए जाएंगे ऑल न्यू सियाज में। अगर बात करें गाड़ी के इंजन की तो इनिशियली जो सियाज है वो लॉन्च होगी सेम ओल्ड 1.3 लीटर फिएट सोर्स DDIS डीजल इंजन के साथ, यानी डीजल हाइब्रिड के साथ सेम इंजन आपको ऑफर करा जाएगा। बट वो कुछ टाइम बाद रिप्लेस हो जाएगा बाय ऑल न्यू 1.5 लीटर डीजल इंजन जिस पे मारुति सुजुकी काफ़ी टाइम से वर्क कर रही है। प्लस जो दूसरा इंजन हमारे को मिलता था 1.4 लीटर पेट्रोल इंजन, उसको भी रिप्लेस करके आपको अब मिलेगा बिल्कुल ही न्यू 1.5 लीटर पेट्रोल इंजन। सो ऑल इन ऑल 2018 सियाज में हमें मिलेगा 1.3 लीटर डीजल हाइब्रिड इंजन एंड 1.5 लीटर पेट्रोल इंजन। सो दोस्तों बात कर लेते हैं गाड़ी के प्राइस की एंड फाइनल लॉन्च डेट की। सो काफ़ी सारे इंटीरियर एक्सटीरियर चेंजेस करे गए हैं एंड बहुत सारे हमें फीचर एड ऑन भी मिल जाते हैं 2018 सियाज में। सो एक्सपेक्टेड है 20 to 25,000 प्राइस इंक्रीज करा जाएगा। तो यहाँ पे जो हमें न्यू प्राइस मिलेगा वो है अप्रॉक्सीमेटली 7.95 लाख to 12 लाख जो है एक्स शोरूम प्राइस। एंड सियाज का जो प्राइसिंग होगी वो कम्प्लीटली जस्टिफाइड होगी एंड वो अंडरकट करेगी अपनी सी सेगमेंट राइवल कार्स को, यानी कि टोयोटा यारिस, Hyundai वर्ना, होंडा सिटी, Volkswagen वेंटो एंड स्कोडा रैपिड को। एंड अब बात कर लेते हैं गाड़ी के फाइनल लॉन्च डेट की। तो अभी तक जो लॉन्च डेट फाइनलाइज हुई है दैट इज 20 अगस्त 2018 एंड नेक्सा डीलरशिप ऑलरेडी सियाज फेसलिफ्ट की बुकिंग एक्सेप्ट कर रहा है एट अ टोकन मनी ऑफ 21,000। सो दोस्तों ये था न्यू सियाज फेसलिफ्ट 2018 की कंप्लीट डिटेल्स इंक्लूडिंग इंटीरियर एक्सटीरियर चेंजेस, न्यू फीचर एड ऑन, लॉन्च डेट एंड गाड़ी का प्राइस। तो आपको ऐसे ही वीडियो किसी और गाड़ी की चाहिए अपकमिंग कार की तो आप मेरे को बताएं कमेंट सेक्शन पे। चैनल पे फर्स्ट टाइम आ रहे तो अभी कभी सब्सक्राइब कर लें एंड बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। ऑल्सो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करें। तो आज की वीडियो के लिए इतना ही। आपसे कल मुलाकात होगी ऐसी ही सिमिलर एक बहुत ही बढ़िया रिव्यू के साथ। थैंक यू।